नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी खुद बिहार एसएससी सचिव के द्वारा दी गई है। तो चलिए जानते हैं बिहार एसएससी सचिव के द्वारा क्या क्या जानकारी दी गई है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बीएसएससी 12,140 पदों पर नियुक्ति के लिए फाइनल की जा रही प्रक्रिया, जाने कब होगी टाइपिंग की परीक्षा। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा को अंतिम रूप देने की कवायद की जा रही है। मुख्य परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद अब टाइपिंग परीक्षा लेने की प्रक्रिया की जा रही है। इसके लिए पटना के एक परीक्षा केंद्र की ओर से रुचि दिखाया गया है। टाइपिंग परीक्षा के लिए 12 से 15 अप्रैल के बीच परीक्षा तिथि घोषित की जा सकती है। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि टाइपिंग परीक्षा के लिए सेंटर चयन की प्रक्रिया की जा रही है। सेंटर के लिए पाटलिपुत्रा स्थित टीसीएस की ओर से अभिरुचि दिखाया गया है। अब इसे फाइनल किया जाएगा। इस परीक्षा केंद्र पर 8,000 अभ्यर्थी की परीक्षा लेने की क्षमता है, लेकिन कोविड नियम को देखते हुए एक दिन में 5,000 अभ्यर्थियों की टाइपिंग परीक्षा ली जाएगी। 38 प्रकार के पदों पर होगी टाइपिंग परीक्षा। आयोग के सचिव ने बताया कि आयोग 42 प्रकार के 12,140 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। इसमें 4 पदों पर शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जानी है, जबकि शेष पदों पर टाइपिंग परीक्षा ली जाएगी। उन्होंने बताया कि वनरक्षक पद के शारीरिक परीक्षा लेने के लिए मेरिट लिस्ट तैयार कर पर्यावरण एवं जलवायु विभाग को भेजी जा चुकी है। पुलिस विभाग के विभिन्न पदों के लिए होने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए भी पुलिस महानिदेशक को सूची दी जा चुकी है। राजस्व कर्मचारी के 4,000 पदों पर टाइपिंग नहीं होनी है। उन्होंने बताया कि टाइपिंग हिंदी मंगल फॉन्ट से होगी, अंग्रेजी में कोई फॉन्ट चलेगा। टाइपिंग के लिए हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट एवं अंग्रेजी में 40 वर्ड प्रति मिनट निर्धारित रहेगा, जबकि 10% गलती माफ रहेगी। पंचायत सचिव के टाइपिंग को लेकर सवाल उठने पर उन्होंने बताया विभाग के साथ मंत्रणा होगी, इसके बाद आयोग निर्णय लेगा। आयोग फाइनल परीक्षा जून में जारी कर देगा। तो आपका टाइपिंग टेस्ट डेट 12 से 15 अप्रैल के बीच जारी हो सकता है और आपका टाइपिंग टेस्ट पाटलिपुत्रा स्थित सेंटर पर लिया जाएगा और आपका फाइनल रिजल्ट जून में जारी होने की संभावना है। फाइनल रिजल्ट जून में जारी होने की संभावना है। तो बिहार एसएससी से रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट है, ये हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।